इसमें भी कंपनी इंस्टॉल्ड सीएनजी किट है और पेट्रोल जो भरने की जो जगह है वो भी लगभग वही है, साइड और पिछले हिस्से में। और सीएनजी का जो फिलिंग पॉइंट है वो भी उसी लोकेशन पे है। इनफैक्ट कुछ कुछ गाड़ियों में जहाँ जगह होती है वहाँ पे तो जो फ्लैप जैसा भी हमने खोल के दिखाया था, फ्यूल फिलिंग का फ्लैप खोलेंगे तो अंदर ही पेट्रोल और अंदर ही सीएनजी होता है। तो आप सोच सकते हैं कंपनीज इतना पेन लेती हैं, इस जगह पे इंस्टॉल करती हैं, उसके पीछे कुछ ना कुछ तो लॉजिक होगा। बिल्कुल। और आफ्टर मार्केट वाले जो हैं कुछ पैसे बचाने के लिए आगे लगा देते हैं, और जो लोग फिट करा रहे हैं या जो ड्राइवर्स हैं या जो कार ओनर्स हैं वो इन सब छोटी छोटी सेफ्टी एस्पेक्ट से अनभिज्ञ हैं, नहीं मालूम होता है, जिसके चलते वो कुछ बोलते नहीं हैं।